सर्दी खांसी के चलते दूषित कफ सिरप पीने से छिंदवाड़ा जिले में किडनी फेल होने से पिछले 20 दिनों में 7 बच्चों की मौत हो गई है। इनमें से ज्यादातर बच्चों ने नागपुर के निजी अस्पतालों में दम तोड़ा। कलेक्टर शैलेंद्र सिंह ने कहा कि आरंभिक जांच रिपोर्ट में दूषित कफ सिरप से बच्चों की किडनियां फेल होने से मौतें हुई हैं। संबंधित कफ सिरप को जिले में प्रतिबंधित कर दिया गया है। मामले में आगे जांच जारी है। हालांकि सवाल ये है कि जिले में कफ सिरप पर पाबंदी लगा दी गई है, लेकिन इस दूषित दवा को बेचने वाले और बनाने वालों को कौन सजा देगा? उन्हें सरकारी कार्रवाई की खुराक कब मिलेगी?